तो आज हम सतीश ओझा सर के साथ में हैं। अभी हमने सर को ओटिकॉन का RIC हियरिंग एड फिट किया है, दैट इज 48 चैनल हियरिंग एड। सो आई एम गोइंग टू टेक द फीडबैक ऑफ ओझा सर कि उनको कैसा सुनाई दे रहा है और हाउ इज द एक्सपीरियंस, उनको कैसा लगा। ओझा सर। सुधीर साहब, मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ ऑनेस्टली, और जो मैं कहूँगा सच कहूँगा, जो सुनने वाले सुनो, कोई मैनिपुलेशन नहीं, द फैक्ट। इनका टेस्टिंग स्टाइल बहुत अच्छा है। उन्होंने मशीन से भी किया, अपने को वॉकवे से भी किया, दूर जाके भी किया, 3-4 तरह से किया है, और इनका एक्सप्लेनेशन भी अच्छा है। और मशीन्स जो इन्होंने दिया मुझे बढ़िया क्वालिटी का दिया। सब लोग 16 चैनल, 8 चैनल, 12 चैनल बात करते थे और बड़ी बड़ी अमाउंट बोलते थे, लेकिन ही इज़ वेरी जेन्युइन। ही हैज़ गिवन मी एट वेरी वेरी रीजनेबल प्राइस। कहीं भी जाने के पहले मैं आपसे एक बार रिक्वेस्ट करता हूँ, प्लीज़ रिफर सुधीर पांडे जी फॉर हियरिंग एड्स। You will not go anywhere. Thank you so much, sir. It's a really And you will pleasure get to, full satisfaction. it's a pleasure to have you. And he is the guy who will try to help you many ways. And you just approach him, you will come to know how many ways he is helping you. Others will not help you. Others will talk but will not be able. He helps you right from bottom to top level work. Thank you so much, sir. Thank you. Have a good day, sir.